हेलो फ्रेंड्स, 100% इलाज चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों, ये चैनल आयुर्वेद के प्रशिक्षित लोगों द्वारा चलाया जा रहा है, इसलिए इस चैनल पर आपको मिलते हैं हर तकलीफ के 100% सफल इलाज। दोस्तों, खांसी होने पर इन्फेक्शन को तुरंत खत्म करना बहुत ज़रूरी है ताकि खांसी तुरंत ठीक हो सके, और इसके लिए आज मैं आपको घरेलू एंटीबायोटिक सिरप बनाना बता रहा हूँ। खांसी के लिए जो नुस्खा आपको तैयार करना है उसके लिए चाहिए अलसी, शहद और नींबू। सबसे पहले एक पैन में 1 कप पानी में 2 चम्मच अलसी के बीज डालकर अच्छी तरह से उबाल लीजिए। अलसी के बीज उबालने से पानी में जेल बनने लगेगा, जिससे पानी थोड़ा गाढ़ा हो जाएगा। तब आप इसे छान लीजिए और ठंडा होने दीजिए। जब ये पानी ठंडा हो जाए तब इसमें 3 चम्मच नींबू का रस और 3 चम्मच शहद अच्छी तरह से मिला लीजिए। इस तरह खांसी के लिए नेचुरल एंटीबायोटिक सिरप बनकर तैयार हो जाएगा। पानी में अलसी उबालने पर जो जेल बनता है वो गले और सांस की नलियों को तुरंत आराम पहुंचाता है। नींबू और शहद दोनों ही एंटीबायोटिक की तरह बड़ी तेजी से काम करते हैं। इस तरह इस सिरप से 2 तरफा फायदा मिलता है। आपको इस सिरप की एक चम्मच दिन में 3 से 4 बार तक लेनी है, यानी आपको इसे सुबह, दोपहर, शाम और रात के समय इस तरह 4 बार तक लेना है। साथ ही दिन भर में हल्का गर्म पानी थोड़ी थोड़ी देर में पीते रहना चाहिए। आप ये घरेलू नुस्खा किसी भी मौसम में यूज कर सकते हैं। इससे एक दिन में ही खांसी की तेजी बहुत कम हो जाती है और फिर खांसी ठीक हो जाती है। खांसी होने पर हमेशा ध्यान रखें कि ठंडी चीज़ें नहीं खाएं पिएं। गर्म सूप बनाकर पीना चाहिए। गर्म पानी से गरारे करने चाहिए। विटामिन सी रिच फूड जैसे नींबू, संतरा, मौसमी का रस खूब पीना चाहिए। इससे खांसी में तुरंत आराम मिलता है। आप हेल्दी और हैप्पी रहें, इन्हीं विशेष के साथ आपसे विदा लेता हूँ। अगले वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी। दोस्तों, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और फिर इस बेल आइकन को क्लिक कीजिए, जिससे हमारा नया वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँच सके।